गाइज अगर आज आप बाइक लेने जाते हो तो सबसे बड़ा जो कंसर्न या सबसे बड़ा जो डाउट होता है आपके दिमाग में वो होता है माइलेज को लेकर के, कि मेरी जो गाड़ी है वो कितना माइलेज निकाल के देने वाली है, या आप उसको कैसे राइड करोगे कि जिससे वो मैक्सिमम माइलेज दे। तो गाइज आज की वीडियो होने वाली है कि आपकी जो BS6 गाड़ी है, मतलब जो अभी आप नई बाइक्स खरीदने वाले हो, तो माइलेज कम क्यों देती है और उसके माइलेज को हम कैसे इंप्रूव कर सकते हैं। पूरा वीडियो इसी के ऊपर होने वाला है। वीडियो गाइज एंड तक देखना, क्योंकि अगर आप एंड तक नहीं देखोगे तो आप शायद कुछ पॉइंट्स मिस कर पाओ जिससे कि आपकी गाड़ी का माइलेज ड्रॉप हो जाए। और गाइज यहाँ पे साथ ही साथ में मैं पुरानी बाइक्स को भी कवर करूंगा, मतलब जो BS4 बाइक्स हैं या BS3 बाइक्स हैं उनके लिए भी कुछ पॉइंट्स कवर करूंगा साथ ही साथ में। तो आप अगर पुरानी गाड़ी भी ओन करते हो, चाहे BS4 हो चाहे BS3 हो, तो भी आप एक वीडियो पूरी देख सकते हो। वीडियो अगर सही लगेगा, टॉपिक सही लगेगा तो वीडियो को भी लाइक करना, चैनल को भी सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना, जिससे भी आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। और साथ ही साथ में इस वीडियो को शेयर करना अपने सभी दोस्तों के साथ। यहाँ पे जो सबसे पहला पॉइंट, देखो आपने गाड़ी खरीदने जाते हो अगर, तो मुझे लगता है कि अगर आप गाड़ी घर पे लेके आते हो तो सबसे पहली चीज आपको जो मुझे लगता है कि वो देखनी चाहिए वो है बाइक का मैनुअल। आप पहले बाइक के मैनुअल को अच्छे से देखो, और मुझे ऐसा लगता है कि एटलीस्ट आपको 1000 किलोमीटर तक उसके मैनुअल को फॉलो करना चाहिए। और यहाँ पे बहुत सारे लोग गलती करते हैं कि वो बाइक लेके आते हैं, बस वो चलाना स्टार्ट करते हैं और जो भी है एंजॉय करना, क्योंकि बेसिकली नई गाड़ी है, लोग सभी चाहते हैं, जो भी अपनी जो डिमांड होती है, हम चाहते हैं कि हमारी बाइक्स में हम आएगी तो हम उसमें रेस करेंगे, ये करेंगे, वो सब पहले दिन से स्टार्ट कर देते हैं। तो मेरा ऐसा मानना है, मेरा एक सजेशन है आप लोगों के लिए कि जब भी आप गाड़ी लेके आओ तो एटलीस्ट 1000 किलोमीटर तक बाइक को मैनुअल के हिसाब से ही चलाओ। कैसे? जैसे कि आप अगर मैनुअल चेक करते हैं तो वहां पे लिखा होता है कि बाइक को फर्स्ट 1000 किलोमीटर तक या फर्स्ट 2000 किलोमीटर तक इस स्पीड रेंज में चलाना है, बाइक के RPM को इतना रखना है ना। तो ये सारी चीज़ों को आपको फॉलो करो, ओवरलोडिंग नहीं करनी है। यहाँ पे सबसे पहला स्टेप है, अगर आप अपनी बाइक से अच्छा माइलेज चाहते हो, वो है बाइक के मैनुअल को फॉलो करना। मैनुअल जो है ना बाइक का, बाइक के हिसाब से ही डिज़ाइन किया गया है, जिससे बाइक अच्छे से परफॉर्म करे लॉन्ग रन में, साथ ही साथ में अच्छा माइलेज भी निकाल के दे। और हाँ गाइस, इसी के साथ मैं एक और पॉइंट कवर करूँ। यहाँ पे बहुत सारे लोग मेरे से पूछते हैं कमेंट बॉक्स में कि मेरे पास हॉर्नेट है या मेरे पास अपाचे है, तो मैं इसमें कौन से ग्रेड का इंजन ऑयल डलवाऊं। तो देखो, हर टाइम मुझे याद नहीं रहता कि भाई इसमें कौन से ग्रेड का इंजन ऑयल डलता है। इसका सबसे बेसिक तरीका आपको बताऊं तो अगर आप अपनी बाइक के मैनुअल को देखोगे ना, तो वहां पे सब कुछ लिखा है कि आपकी बाइक में कौन से ग्रेड का इंजन ऑयल डलने वाला है। तो ये कमेंट बॉक्स में पूछने से अच्छा है कि आप अपनी बाइक का मैनुअल चेक कर लो, वहां पे सब कुछ आपको मिल जाएगा, बेसिक डिटेल से लेकर के क्या क्या उसमें है, कैसे सर्विस कराना है, सब कुछ उसमें लिखा होता है। आप एक बार देखो तो उसको। जो सेकंड यहाँ पे पॉइंट आपको ध्यान रखना है वो है कि आपकी गाड़ी का जो प्रेशर है, टायर का जो प्रेशर है वो कैसा है। वो बिल्कुल उतना ही होना चाहिए जितना कि आपको मैनुअल में लिखा हुआ है। देखो, मैंने ऐसे बहुत यूजर को देखा है कि वो पहली जो गाड़ी उनकी होती है वो टायर को नहीं ध्यान देते या टायर के प्रेशर को नहीं देखते हैं। इसलिए मुझे ये पॉइंट याद आया कि जब आप नई गाड़ी खरीदो ना, नई बाइक्स खरीदो या कार्स खरीदो, कुछ भी आप खरीदो, तो वहां पे आपकी जो मैनुअल पे लिखा हुआ है कि भाई मेरे जो फ्रंट टायर में 28 PS का प्रेशर होना चाहिए, तो आप उतना ही मेंटेन रखो, ठीक है। क्योंकि देखो, टायर में अगर प्रेशर कम है या ज़्यादा है, तो ज़्यादा होगा तो हैंडलिंग में दिक्कत होगी, कम होगा तो माइलेज भी आपका ड्रॉप हो सकता है और उस टाइम भी हैंडलिंग में दिक्कत हो सकती है। तो इसी के अलावा गाइज यहाँ पे एक और मैं बोनस टिप्स आपको रिकमेंड करना चाहूँगा कि आप अगर मॉर्निंग में गाड़ी स्टार्ट करते हो, स्पेशली विंटर सीजन में, तो वहाँ पे गाड़ी को वार्म अप करो। कैसे? जैसे आप गाड़ी स्टार्ट करते हो मॉर्निंग में, तो आप तुरंत स्टार्ट करके उसको लेके मत जाओ, आप थोड़ा सा उसको खड़े होकर उसको वार्म अप होने दो, मतलब थोड़ा सा गाड़ी को गर्म होने दो। स्पेशली ये मुझे लगता है कि जो नई गाड़ी होती है वहाँ पे ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर आप चाहते हो कि लॉन्ग लाइफ अच्छे चले, बाइक अच्छी परफॉर्म करे, अच्छा माइलेज निकाल के दे, तो जो मॉर्निंग वार्म अप है वो बहुत ज़्यादा जरूरी है, स्पेशली न्यू बाइक्स में। हालांकि पुरानी बाइक्स में, हालांकि मुझे लगता है सभी बाइक्स में होना चाहिए, बट पुरानी बाइक जो होती है ना वो धीरे धीरे यूज टू हो जाती है पूरे इन्वायरमेंट को लेकर के, तो वहाँ पर ज़्यादा आपको दिक्कत नहीं होती। बट हाँ, अगर न्यू बाइक है, आप नई खरीद के लाए हो, BS6 आपकी नई वाली बाइक है, तो यहाँ पे आप इस चीज़ को फॉलो कर सकते हो। हाँ गाइस, टाइटल से जो मैंने BS6 लिखा, वहां से मुझे एक पॉइंट ये याद आया कि देखो, अभी तक ऐसा था BS4 वाली बाइक्स तक कि कार्बोरेटर आपको देखने को मिलता था। हालांकि उस BS4 में भी बहुत सारी बाइक में आपको FI सिस्टम मिलता है, बट हाँ, मोस्टली बाइक्स में जो कम्यूटर सेगमेंट की है उसमें आपको कार्बोरेटर मिलता था। तो वहां पर क्या होता था कि हम माइलेज को सेट कर सकते थे, कि सेटिंग होती थी। लेकिन अभी FI सिस्टम है तो कोई भी ऐसी सेटिंग नहीं होती। जो भी फ्यूल डालना है बाइक को, वो सेंसर के थ्रू ही होता है कि भाई हमें कितना फ्यूल सप्लाई करना है, कितना एयर फ्यूल के मिक्सचर को मिक्स करना है, वो आपके पूरा FI यानी कि फ्यूल इंजेक्टर पे ही डिपेंड करता है। तो अभी जो सेटिंग वगैरह है ना वो बिल्कुल खत्म हो गई है। अगर आपके पास BS4 या BS3 बाइक है तो वहां पे आप कार्बोरेटर की भी सेटिंग मैनिपुलेट कर सकते हो। इसके अलावा एक और टिप्स है,
अच्छे माइलेज के लिए वो है कि आपकी गाड़ी का जो चैन है वो क्लीन होना चाहिए। ये BS4 है, BS3 किसी भी बाइक के लिए है, BS6 सभी बाइक के लिए है कि जो चैन है ना आपके बाइक का वो प्रॉपर क्लीन होना चाहिए और साथ ही साथ में लुब्रिकेट होना चाहिए। क्योंकि आपने देखा होगा जितनी भी ओपन चैन वाली गाड़ी होती हैं उनका जो चैन है बहुत जल्दी ड्राई होता है, ठीक है, और आवाज़ करने लगता है। तो ऐसे में क्या होता है कि वो रेसिस्टेंस करता है, मतलब इंजन को थोड़ा सा रेसिस्ट करता है और आपकी बाइक का जो है माइलेज वो ड्रॉप होता है। क्योंकि रेसिस्ट करेगा तो आपका इंजन ज़्यादा वर्क करेगा मतलब उसमें ज़्यादा फ्यूल सप्लाई होगा। तो उसको भी आप क्लीन रखो, ल्यूब रखो, प्रॉपर सही से मेंटेन रख के रखो, तो वहाँ पे भी आपकी बाइक का माइलेज बढ़ सकता है। इसके अलावा ना बहुत सारे लोग ये सब करने के बाद भी माइलेज नहीं निकाल पाते। उसका रीज़न ये है कि वो चलाते कैसे हैं। बहुत सारे लोगों का जो गियर चेंज करने का स्टाइल है वो अलग है, या बहुत जल्दी गियर चेंज कर देते हैं। ये सारी चीज़ों को भी आप ध्यान रखो कि जो गियर है वो प्रॉपर आरपीएम पे ही चेंज करो। आप पूरा मैनुअल देख सकते हो, मैनुअल में सब कुछ लिखा होता है। तो हाँ, जो आरपीएम है वो सही आरपीएम पे आप गियर चेंज रखो। साथ ही साथ में ब्रेक को राइड करते टाइम इंगेज मत रखो। जैसे बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है तो राइड करते टाइम या तो उनका जो पैर है वो रियर वाले ब्रेक में होता है, तो ऐसे में थोड़ा सा ब्रेक इंगेज होता है, तो ये भी आपको नहीं करना है। ब्रेक से बिल्कुल आपको पैर हटा रखना है। बहुत सारे लोग क्लच को भी थोड़ा सा इंगेज रखते हैं, तो ऐसे में तो पहली बात तो आपकी गाड़ी का क्लच प्लेट भी चला जाएगा। तो ये सारी चीज़ों को आप ध्यान रखो। इसके अलावा आपने नई गाड़ी ली, उसके बाद जो भी उसका सर्विस का इंटरवल है, जो भी उसका टाइम है, उस टाइम पे आप सर्विस कराओ। अगर आप सही टाइम पे सर्विस नहीं कराओगे ना, तब भी आपकी गाड़ी का माइलेज ड्रॉप हो सकता है। तो प्रॉपर टाइम पे आप सर्विस कराओ और इंजन ऑयल जो भी है इंजन ऑयल चेंज कराओ। तो गाइस ये तो मैंने बात कर ली नई गाड़ी की, साथ ही साथ में कुछ पॉइंट जो हैं जो कि पुरानी गाड़ियों के लिए भी काम आएंगे, तो वो भी आप यहाँ पे देख सकते हो। इसी के अलावा प्रॉपर अगर आपके पास पुरानी गाड़ी है या आपके पास BS4 गाड़ी है, या आप इस वीडियो को थोड़ा टाइम बाद देख रहे हो और आपकी गाड़ी के जो किलोमीटर्स हैं वो 30,000 किलोमीटर है, 40,000 किलोमीटर हो चुके हैं, ऐसे में अगर आपकी गाड़ी का माइलेज ड्रॉप होता है तो ये सारे पॉइंट्स तो आप चेक करो पहले। उसके बाद एक और प्रॉब्लम होती है पुरानी गाड़ियों में, चलते चलते वो हो जाती है। होता क्या है, पिस्टन में ना कार्बन जो होता है वो डिपॉजिट हो जाता है। आपने सुना भी होगा, बहुत बार आप सर्विस कराने ले जाते हो तो बहुत बार आपको सर्विस वाला जो बंदा होता है वो बोलता है डीकार्बोनाइजेशन कर देते हैं। तो हाँ, ये भी जरूरी है, क्योंकि जब कार्बन डिपॉजिट हो जाता है तो अच्छे से बाइक परफॉर्म नहीं करती और ज्यादा पेट्रोल खाने लगती है। तो आप उसका प्रॉपर टाइम पे, हालांकि स्टार्टिंग में तो आपको दिक्कत नहीं होती, 20,000 किलोमीटर तो कोई भी ऐसा नहीं कराना पड़ता, लेकिन जैसी गाड़ी आपकी पुरानी हो रही है, आपके पास अगर BS4 गाड़ी है वो 30-40,000 किलोमीटर के बाद माइलेज कम देने लगी है, तो आप उसका डीकार्बोनाइजेशन करा सकते हो। मतलब जो पिस्टन है ना उसके ऊपर कार्बन की लेयर जम जाती है, कभी कभी बहुत मोटी हो जाती है, कभी कभी पतली रहती है, तो वो टाइम के ऊपर डिपेंड करता है। तो हाँ, आप उसको क्लीन करा लो, उसके बाद आपकी बाइक का माइलेज जो है वो थोड़ा बहुत बढ़ सकता है। तो गाइज ये है बेसिक टिप्स जो कि आपको हमेशा फॉलो करना है। अगर आपके पास नई गाड़ी है, BS6 है, BS4 है, BS3 है, कोई भी गाड़ी है, आपको फॉलो करना है। इसी के साथ गाइज यहाँ पे अगर आपका BS6 बाइक लेने का प्लान कर रहे हो या आपने ले लिया है, तो एक और बोनस टिप्स यहाँ पे मैं दूं तो वो गाइज ये है कि आप कभी भी अपनी गाड़ी में खराब फ्यूल मत डलाओ। क्योंकि देखो, इंजेक्टर होता है, अभी कार्बोरेटर तो इजी होता था सॉल्व करना, कम पैसे भी लगते थे। अभी अगर आपकी गाड़ी का इंजेक्टर खराब हो गए तो थोड़ा ज़्यादा पैसे लग सकते हैं। तो अगर आप खराब फ्यूल डलवाते हो तो वहाँ पे इंजेक्टर आपका खराब हो सकता है, जो कि फ्यूल टैंक के अंदर होता है। बहुत सारे इंजेक्टर्स होते हैं जो कि पूरा सेंसर, आप बोल सकते हो सेंसर है एक टाइप के, ठीक है। तो अगर वो खराब हो गए तो तब भी आपकी बाइक का माइलेज डिस्टर्ब हो सकता है। तो आप खराब फ्यूल मत डालो, है ना, या आप कभी डस्ट वगैरह जो भी है इसके आने से भी आपका जो माइलेज है वो ड्रॉप हो सकता है, अगर आपके टैंक में डस्टिंग वगैरह आती है। बेसिकली यही है कि आप खराब फ्यूल का मत यूज़ करो। मतलब आप जो भी रेप्यूटेड पेट्रोल पंप है उनसे ही पेट्रोल डलवाओ, जहाँ पे आपको ट्रस्ट होता है कि भाई ये अच्छा पेट्रोल देगा, वहीं से आप डलवाओ। क्योंकि खराब फ्यूल डलवाओगे, अगर आप कंटिन्यू वही खराब फ्यूल यूज़ करते जाओगे तो इंजेक्टर खराब हो जाएगा, फिर माइलेज भी ड्रॉप होगा और साथ ही साथ में आपको इंजेक्टर भी रिप्लेस करना पड़ेगा। बताओ वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को शेयर भी करना, और साथ ही साथ में वीडियो को लाइक करो। इंस्टाग्राम पे फॉलो करो, वहां पे IGTV में और रील्स में आपको अच्छी अच्छी वीडियोस देखने को मिलती हैं ऑटोमोबाइल से रिलेटेड। तो बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, सी यू सून।